नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और शानदार वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में कीबोर्ड की साउंड कैसे सेट कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ पर देखो, मैंने ये कीबोर्ड की साउंड लगा रखी है। देखो कैसे आवाज आएगी, आपको करके दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों बहुत ही जबरदस्त आवाज आती है और वाइब्रेशन भी हो रही है इसमें, तो वो भी बहुत अच्छी सी लगती है। और कीबोर्ड हमारा बहुत ज्यादा मतलब चलते हुए स्मूथ लगता है और हमें पता चल जाता है कि कौन सा हम वर्ड दबा रहे हैं, मतलब कि वर्ड दब रहा है या नहीं दब रहा है, ये सब पता चल जाता है। तो दोस्तों बहुत ही आसान सी सेटिंग है, चलिए आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देखो, ये हमने व्हाट्सएप खोल लिया, ये कीबोर्ड आ गया है। अब दोस्तों यहाँ पर देखो, आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखता है ये वाला ऊपर। या तो आप याली सेटिंग का ऑप्शन को ओके कर सकते हैं, या फिर ये जो इमोजी दिखती है आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखो ये सेटिंग आपको दिख जाएगी। तो यहाँ से हम सेटिंग पे चले जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अब दोस्तों सबसे ऊपर वाला ऑप्शन ही है प्रेफरेंसेस का, तो यहाँ पर आपको इस पे क्लिक करना होता है। अब दोस्तों देखो यहाँ पर आपको दिखती है साउंड ऑन की प्रेस, तो ये वाली जो साउंड है हमने देखो ऑन कर रखी है, यहाँ से आपकी ऑफ होगी ये, तो इसे आप ऑन कर लेना। तो जैसे ही ऑन करोगे आप याला ऑप्शन आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो वॉल्यूम जो ये आवाज है की प्रेस करते हैं उसकी वॉल्यूम है, इसे आप घटा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से देखो हमने पूरी कर दी है 100, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसी वाइब्रेशन की भी स्ट्रेंथ है, वो भी आप घटा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से ये भी हमने कर दी है। अब दोस्तों ये सेटिंग आपने कर ली है। अब यहाँ से आप तो दोस्तों देखो यहाँ से ये वाइब्रेशन भी हो रही है और आवाज भी आ रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने कीबोर्ड की आवाज लगा सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे नया है तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन कीप वॉचिंग, थैंक यू एंड बाय बाय।